जिस हिसाब से टेंशन ले रहा हूँ ना, टेंशन तो यही रह जाएगी, एक दिन मैं सोल्व हो जाऊंगा। काम ही खत्म हो जाएगा तुम्हारे भाई का यार, सिर में भी तो दर्द रहने लगा पीछे। जिस हिसाब से टेंशन ले रहा हूँ ना, टेंशन तो यही रह जाएगी, एक दिन मैं सोल्व हो जाऊंगा। काम ही खत्म हो जाएगा तुम्हारे भाई का यार, सिर में भी तो दर्द रहने लगा पीछे। जिस हिसाब से टेंशन ले रहा हूँ ना, टेंशन तो यही रह जाएगी, एक दिन मैं सोल्व हो जाऊंगा। काम ही खत्म हो जाएगा तुम्हारे भाई का यार, सिर में भी तो दर्द रहने लगा पीछे।